ऑनलाइन। ये देख सकते हो टायर्स एंड मोड से मुझे ऑनलाइन टायर आए हुए हैं और मैंने ये बिल्कुल नहीं सोचा था कि ये नए मैन्युफैक्चर्ड वाला टायर्स मिलेंगे। ये देख सकते हो आप 5वां वीक और 2022, मतलब बिल्कुल ब्रांड न्यू टायर दिए हुए हैं मुझे। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको पुराना टायर मिलेगा। और ये रही मेरी गाड़ी और टायर इंडिकेटर के फ्लश होने की वजह से मैं उसको चेंज कर रहा हूँ। हालांकि उसकी ट्रीट तो दिख रही है मुझे। सेफ्टी की वजह से मैं इसका टायर चेंज कर रहा हूँ, क्योंकि टायर में इधर हल्का सा एक कट आए हुए हैं, आप देख सकते हो, और थोड़ा ड्राई एरिया भी है, इस वजह से मुझे चेंज करना पड़ रहा है। आगे का प्रोसेस मैं बताता हूँ आपको। और ये जो केली टायर है, रबर हार्ड है, लेकिन उसका जो ट्रीड है बहुत बढ़िया है। मैं ट्राई करके इसका रिव्यू आगे भी डालने वाला हूँ आफ्टर 6 मंथ ऑफ यूसेज। तब तक के लिए टायर चेंज करने का प्रोसेस चालू हो चुका है। आप देख सकते हैं इनके पास हाइड्रोलिक जैक है, 2 टायर निकाले हुए हैं ऑलरेडी। ये हमारी भाई अभी टायर चेंज करने का प्रोसेस चालू करी हुई है। सभी पूरी गाड़ी के अंदर ही आ जाती है। सभी ब्रांड का टायर आप इनसे ले सकते हो और आपको वैसे कंपनी का वारंटी मिलता ही है, प्लस आपको एश्योरेंस है कि आपको हमेशा नया टायर मिलेगा। तो आप इधर देख सकते हो मैन्युफैक्चर 5th week of 2022, so you can be assured of the new tires। ऐसा कुछ नहीं है, आपको शॉप में ये नया टायर मिलेगा। वैसे मेरे 2 व्हीलर का टायर मैंने शॉप में डाला था, उसको तो अक्टूबर 2021 का दिया था उन्होंने, और डिस्काउंट भी 1 रुपये का नहीं दिए। इधर बैलेंसिंग आपको बिल्कुल फ्री में करा के देते हैं, उसका पैकेज में ही रहता है। थैंक यू। हेलो फ्रेंड्स, और ये जो टायर के साथ आपको रिकमेंड है कि आप बॉल चेंज करो। उसका MRP आती है 125, जो भाई साहब हमको 100 रुपये में दे रहे हैं। और आप केली टायर्स का रिव्यू में देखिए, केली टायर बिल्कुल घटिया टायर है नहीं, आप बिल्कुल विश्वास से आप इसको लगा सकते हो। और हाँ, आपके टाइम है तो मैं आपको 6 महीने के बाद फिर एक बार आपको रिव्यू दे दूँगा, कैसे चल रही है क्या नहीं, और उसका लाइफ कैसी रहेगी। अभी एक प्रोसेस है बैलेंसिंग का, हमारे भाई बैलेंसिंग कर रहे हैं।